जैसे फ्रेम में कुछ भी चीज ऐड होती है तो यहाँ पर आप लोगों को एक क्लिक का साउंड सुनाई दे रहा होगा। इसको कैसे करते हैं आइए आप लोगों को सिखाता हूँ। उससे पहले वीडियो को सेव कर लो, कहीं वीडियो छूमंतर ना हो जाए। सबसे पहले अपनी वीडियो कैपकट के अंदर इंपोर्ट कर लेनी है। उसके बाद ऐड टेक्स्ट पर जाकर यहाँ पर आपको अपना नाम या आप जो भी कुछ लिखना चाहते हो यहाँ पर आपको वो चीज ऐड कर लेनी है। उसके बाद इसको थोड़ा सा बड़ा करके नीचे ले आना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा ऑडियो का। ऑडियो में जाकर साउंड इफेक्ट्स में जाकर यहाँ पर आपको माउस क्लिक कर लेना है। इस वाले साउंड को आपको टेक्स्ट के स्टार्टिंग में लगाना है। और ऐसी छोटी मोटी टिप्स के लिए मेरे को फॉलो जरूर कर लेना।